घुटनों से आने वाली आवाज़ का असल कारण होता है खराब लाइफस्टाइल और अपनी हड्डियों की हेल्थ के बारे में ना सोचना। दरअसल जब हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी होती है या फिर हड्डियों में तेल, नमी या कहें कि लुब्रिकेंट नहीं होता तो जोड़ों के बीच में हवा भर जाती है और इसलिए ये आवाज़ होती है। इसके अलावा ये आपके जोड़ों में घर्षण को भी बढ़ाता है और दर्द का कारण बनता है। ऐसे में आपको इस समस्या से बचने के लिए उन उपायों की मदद लेनी चाहिए जो कि जोड़ों के बीच ग्रीस यानी कि तेल को बढ़ाए और इसके घर्षण को कम करें। आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। ज़्यादा पानी पिएं। सबसे पहले तो आपको इन हड्डियों से आती आवाज़ को पहचान कर अपनी जीवन शैली में ज़्यादा से ज़्यादा पानी को जोड़ना चाहिए। पानी दो तरीके से काम करता है। पहले तो ये शरीर में हाइड्रेशन बहाल करता है और किसी भी प्रकार का घर्षण होने से रोकता है। दूसरी, हड्डियों के बीच ये एक नमी पैदा करता है और हवा भरने से रोकता है जिससे कि कट कट की आवाज़ आती है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं या फिर पानी से भरपूर चीज़ों का सेवन करें। अजवाइन और लौंग का तेल लगाएं। अजवाइन के कई फ़ायदे होते हैं, खास करके जोड़ों के लिए। दरअसल अजवाइन में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि पहले तो जोड़ों के दर्द को दूर करता है और दूसरा इसमें सूजन आने से रोकता है। अब बात लौंग की जाए तो ये एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है जिसे आप अजवाइन के साथ मिलाकर इस्तेमाल करेंगे तो कारगर तरीके से काम करेगा। इसके लिए आपको अजवाइन और लौंग को सरसों तेल में पकाना है और फिर शरीर की तमाम हड्डियों पर रोजाना लगाना है। यह जोड़ों की बीच ग्रीस बढ़ाएगा और इसके घर्षण को कम करेगा। हर सिंगार के पत्तों में भी कई औषधीय गुण होते हैं। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होता है जो कि दर्द और सूजन को कम करता है। साथ ही एक तरह से जोड़ों के लिए खास लेप की तरह काम करता है। इसके लिए हर सिंगार के पत्तों को पीस कर रख लें। अब इसमें हल्दी और चूना मिलाएं, फिर इसे जॉइंट पर लगाएं, रात भर छोड़ दें। रेगुलर ये करना आपकी इन समस्याओं को कम कर देगा। अखरोट और बादाम खाएं। अखरोट और बादाम की खास बात यह है कि इनमें कुछ हेल्दी फैट्स होते हैं जैसे कि ओमेगा 3 फैटी एसिड। ये जॉइंट्स के लिए तेल की तरह काम करता है और जोड़ों के बीच ग्रीस को बढ़ाता है। इसलिए इस परेशानी से बचने के लिए रोजाना अखरोट और बादाम जरूर खाएं। एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज कई तरह से समस्याओं से बचने का उपाय है। एक्सरसाइज करने से आपके जॉइंट्स हेल्दी रहेंगे और इनमें प्राकृतिक ग्रीस बनी रहेगी। ये आपकी हड्डियों को हेल्दी रखेंगे और इनके बीच से आने वाली घर्षण और आवाज़ को कम करेंगे। इसलिए हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज जरूर करें। ऐसे और वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।